हमारे साथ काफी लोग सिंघू बॉर्डर और टिकरी बॉर्डर पे जो वॉलंटियर करके आए हैं और फॉर डिफरेंट रीजंस गए हैं. सो वी थिंक इट्स अ फार्मर्स, वी नो इट्स अ फार्मर्स प्रोटेस्ट, बट देर आर वेरियस शेड्स टू इट. एंड आई नो ऑफ अ लॉट ऑफ माई फ्रेंड्स एंड अ लॉट ऑफ पीपल हु हैव बीन गोइंग देयर फॉर नॉट जस्ट दिस रीजन बट समटाइम्स मेनी टाइम्स आउट ऑफ पैशन, मेनी टाइम्स बिकॉज ऑफ डिफरेंट रीजन. So I was hoping today we can hear about these experiences and some of the volunteers can share ki what are the things that we have missed seeing in this. So we have Prabhnoor with us. Prabhnoor is an educationist and academic head at Vinaya in Chandigarh, and she's been a volunteer at the Singhu and Tikri border. And she is also a social media blogger who keeps busting and writing a lot about this Kisan movement in a very rationalized and logical manner to create awareness among the youth. So, Prabhnoor, yes, please, if you have anything to share, we would like to hear your experiences and your lens, please. Thank you so much, Halini. That's really nice of you to really always kind of encourage people and bring them together on this platform. See, I would really want to bring one very crucial thing in this protest. While I was actually going through what the protesters want us to do at the borders or what the experts they hold, I was, as a layman at home, I was wondering ki yaar aaj tak jo floods aate hain Uttarakhand mein aate hain, aliens aate hain US mein aate hain, Spider-Man bhi New York mein aata hai aur कोई भी मर्डर होता है वो किसी अच्छे बड़े घर में हो जाता है, कोई ऐसी न्यूज कहीं ना कहीं आ जाती है. बट दिस टाइम इट वॉज अ नॉक एट माई डोर, यू नो, दिस टाइम ये लोग हमारे घर आ गए और ये वो टाइम है जहाँ पे हमें उठ के बाहर निकलना पड़ेगा और लिटरली वील रियली हैव टू मेक आर सेल्फ काउंट एंड मेक समथिंग, यू नो, मेक अ डिफरेंस टू दिस होल सिस्टम. सो फॉर द फर्स्ट टाइम इट हैज टू बी ऑनेस्ट, इट रियली पिंच्ड मी एज you know, somebody living in a Chandigarh and somebody living in a comfort zone. कि आज मुझे लग रहा था कि हाँ चंडीगढ़ में बैठे मुझे भी ये चीज इफेक्ट कर रही है and my people are sitting at the borders. Then how come I not go there and how can I be sitting at home and when I can see you know 80-year-old some people sitting at the borders and then there's not even a roof on their head. Forget about the walls. So that really prompted me, you know, it is something that was, it was embarrassing to sit at home anymore. And when we were celebrating at the back, agar hum koi movie dekh rahe hain, it was pinching us that how come we are not there and how come we just let them be there and just hear them out on some Facebook live or some YouTube live. So this really, you know, triggered that feeling, okay, let's go there and be a part of it. So, trust me, the route, you know, that we had taken, the day that we had decided, you know, I with my mother and my cousin and my chachi. So we thought, okay, let's go. You know, it was all a ladies' trip. Trust me, you know, through that way, we could see the cars with all those flags hosting the protest. And we could see the vibe. It was all in the air, you know. It was super secular. It was super secure and super patriotic. So while I was on the route, I could feel that it was very safe, first of all. That was the first experience, that how safe can it be? You know, there were people who were guiding you to really reach there. And they were already aware of, chha, theek hai, aap protest pe ja rahe ho, toh toll plaza pe bhi koi nahi rok raha, aapko kahin nahi rok raha. It was sheer respect that they were giving us. And finally, when we reached at the border, you know, it was a completely different kind of an experience. It's a once in a lifetime experience, I think. I mean, what we see on the TV is just, I think, 10% of what we can experience at the borders. I'm sure, you know, there is something that we want to show and project as a side where we are, you know, fully equipped with everything, with every aid. But yes, we do feel that the borders, they're lacking few volunteers. I think with the contribution of intellectuals just on the internet or maybe on the writing is really lacking when it comes to practically going there and really helping them out. So I would really, through this medium, request people
to really go and volunteer at other borders like Kundli border, which is lacking a few basic amenities, especially for the females. And also I would like to bring the attention to the Tikri border, which is again, practically requiring some more help. And I'm not really asking anybody from any organization to come. It is really our protest and it is really our duty to go and provide the best and extend our best as much as possible. And in fact, it'll be ideal to say, but at this moment with the protest going serious, we should all be volunteering at least. ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਘਰ ਚੋਂ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਟਰੈਕਟਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਲੈ ਕੇ ਇਟ ਵਿਲ ਰੀਅਲੀ ਬ੍ਰਿੰਗ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਸਪੋਰਟ ਬਿਕੋਜ਼ ਇਹ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਹੁਣ ਫਾਰਮਰਸ ਦਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰਸ ਤੱਕ ਆ ਗਿਆ ਇਹ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆ ਗਿਆ ਉਹ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਵਾਲੇ ਫਲੱਡ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਘਰ ਆ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ ਉਹ ਸਪਾਈਡਰਮੈਨ ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਆ ਗਏ ਏਲੀਅਨਸ ਆ ਗਏ ਲੈਟਸ ਜਸਟ ਵੇਕ ਅਪ ਐਂਡ ਆਈ ਫੀਲ ਰੀਅਲੀ ਟੈਰਬਲ ਵੈਨ ਪੀਪਲ ਆਰ ਨੋਟ ਈਵਨ ਬੋਦਰਡ about even discussing this and even on the social media they'll probably just like the page they'll just probably like a post they'll just probably comment something but there's still a knock in their heart which is pending and I really feel this is the time we all should wake up and I would request all the intellectuals and everybody to come up and really nurture this protest so that's an initiation from my side I will just keep adding more Yeah. Well, it's lovely to hear that, Noor. And in the same spirit, actually, meri university mein kai logon se baat hoti rahi, Punjabi universities. And it was very nice to hear the way people are mobilizing. Like, I was just sharing this a minute ago, ki the drama and theater departments from both the universities are actually going there and performing these skits yes. and making people aware. The university students are also mobilizing. And, spreading, you're busting all the misinformation that is being passed on. And the one thing that you mentioned, the way it is being handled in such a responsible manner. Yeah. I was talking to a few of the volunteers at the Tikri border and as well as the Singhu border where they said, so we just go. And I said, what do you do usually? Why would you? And how do you? They were like, no, we just had to stand up for this and we needed to. We felt like we were betraying the community if we didn't. So they go there and they say, we just ask and people will guide you. Okay, abhi hume safai chahiye, to koi safai pe lag jata hai. Somebody will say, yahan se wahan samaan lao, kyunki kisi ko inconvenience nahi honi chahiye. Koi wahan pe safaiyan kar raha hai. Koi wahan pe bachchon ko padha raha hai. Koi elderly ka dhyan rakh raha hai. And the way they have come across as a community, taking care of each other and standing up for each other without bothering somebody else is amazing. It is a pure feeling, I must say. It's a very pure feeling. And people, volunteering, it is a very natural progression towards something big that we're going to witness in the history. It's a real, real protest in terms of where people are, evolving and coming in terms with reality. Okay, this is happening. And this is where we need to really, put in our efforts. So it's really good. And especially when we have some misleading media and some, highly ambitious cells working out there, probably discrediting the protest in many levels. So we should definitely, go ahead and show them. Yes, kuch nahi hai. It's very secure and it's a very pure and secular feeling to be a part of it. So, yeah, definitely. Absolutely agreed. So on that same note, we have here Jagjot Singh, who's a lecturer at a premier college in Patiala, Modi College. And he's a farmer's son and a very active participant at the Singhu border. I have seen him mobilize people going by himself without anybody telling him to, but for the same reason. So Jagjot, would you like to share your experience? Kivein da CEO se? Kyu aande ne? Loki kivein jud rahe ne ede naal? So thank you, Didi. Te sat sri akaal saryan nu. ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਵੈਸੇ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਨੀਤੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇੱਕ ਸ਼ਿਵ ਵਰਮਾ ਸੀ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤਾਬ ਪੜ੍ਹੀ ਹੋਏਗੀ ਅਜਿਹਾ ਸੀ ਸਾਡਾ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ਿਵ ਵਰਮਾ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋਸਤ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹੇ ਸੀ ਸੋ ਸ਼ਿਵ ਵਰਮਾ ਆਪਣੀ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਲਿਖਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਤੇ ਸੁਖਦੇਵ ਆਪਸ 'ਚ ਕਿਸੇ ਨਾਵਲ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਤੇ ਜਦੋਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਸਹੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਐਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਹੀ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਏ ਐਕਸ਼ਨ ਕਦੀ ਵੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਾਡੀ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸੋ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬਿੱਲ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਹੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਤੱਕ ਮੈਸੇਜ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ
ਜਾਂ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਪਾ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਬਿੱਲ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਇਹਨਾਂ ਜੋ ਐਕਟ ਪਾਸ ਕਰਨ ਜੋ ਕਾਨੂੰਨ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਪ੍ਰੂਵ ਕਰੇਗੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਐਕਸ਼ਨ ਸਹੀ ਨੇ, ਉਹ ਐਕਸ਼ਨ ਕਦੀ ਵੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨੇ ਜਾਣਗੇ, ਨਾ ਹੀ ਲੋਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰਨਗੇ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਸਿਰਫ ਇਹ ਡਿਸਕਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਕਿਵੇਂ ਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਪ੍ਰਭ ਨੂਰ ਨੇ, ਸੇਮ ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਵਿਚਾਰ ਮੇਰੇ ਵੀ ਨੇ, ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਕੁਛ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ। ਸੋ ਫਿਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਟੀਵੀ ਉੱਪਰ ਬੈਠ ਕੇ ਗੰਗਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਸੇਮ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਟੀਵੀ ਉੱਪਰ ਬੈਠ ਕੇ ਜਾਂ ਵੀਡੀਓ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਲਿੱਪ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਫਾਰਮਰ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਹੈ ਉਹਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਸਕਦੇ, ਜਿਵੇਂ ਗੰਗਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸੇਮ ਉਸ ਤਰੀਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਮਾਹੌਲ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਦੇਖਣਾ ਉਹ ਕੁਛ ਮਾਹੌਲ ਹੀ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ। ਸੋ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਮੀਡੀਆ ਹੈ ਜੋ ਉੱਥੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਕੱਟਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜੋ ਪਿਕਚਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਅਸਲੀਅਤ ਦੇ ਉਲਟ ਹੈ, ਉਸ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਰਿਐਲਿਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਮੀਡੀਆ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਚਲੇ ਗਏ ਧਰਨੇ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਰਸਤੇ ਚਲੋ ਲੰਗਰ ਵੀ ਨੇ, ਕਿਤੇ ਵੀ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਜਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਟੋਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਉੱਪਰ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਕ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੀ ਗੱਡੀ 'ਤੇ ਝੰਡਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸੋ ਲੋਕ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਧਰਨੇ ਉੱਪਰ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋਕਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਪਰ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਕਰਕੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਵੇਰੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮੀ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਮੁੱਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ। ਸਵੇਰੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮੀ ਵਾਪਸ ਆਉਣਾ ਵੀ ਇੱਕ ਹਾਜ਼ਰੀ 'ਤੇ ਹੈ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਸ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਸਕਦੇ, ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ। ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿ ਉੱਥੇ ਪਿਕਨਿਕ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ, ਜਾਂ ਕੁਛ ਲੀਡਰ ਦੇ ਬਿਆਨ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉੱਥੇ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਲੋਕ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਜੇ ਪਿਕਨਿਕ ਹੀ ਵਾਲਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਤੇ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਸੱਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣ ਤੇ ਪਿਕਨਿਕ ਮਨਾਉਣ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ, ਪਰ ਉੱਥੇ ਪਿਕਨਿਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੀਏ, ਇਹ ਇੱਕ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਪਿਕਨਿਕ ਵਾਂਗ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਕਿੰਨੀਆਂ ਹੀ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਠੰਡ ਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਜਾਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਦੂਸਰੇ ਦਾ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਪਬਲਿਕ ਟੋਇਲਟ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਚੋਕ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਨੇ। ਤੇ ਉਹ ਕੋਈ ਪੰਪ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਕਿਸ ਤਰਫ਼ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਇਹ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਿਉਂਕਿ ਟਿਕਰੀ ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਹਜੇ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਾਫ਼ੀ ਹਾਈਵੇ ਲੰਬਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਲੰਬਾ ਹਾਈਵੇ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਟਰਾਲੀਜ਼ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਕਾਫ਼ੀ ਦੂਰ ਤੱਕ, ਪਰ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸਾਰਾ ਇਕੱਠਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਲੋਕ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨ ਰਹੇ, ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਪਿਕਨਿਕ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਉੱਥੇ ਜਾਣ। ਸੋ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਜਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮੀ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਇੱਕ ਮਾਹੌਲ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਟੀਵੀ 'ਤੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਉਹ ਪਿਕਚਰ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਜਾਈਏ, ਦੋ ਦਿਨ ਉੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤਾਂ ਉੱਥੇ ਲਗਾ ਕੇ ਆਈਏ, ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮਾਹੌਲ ਬਿਲਕੁਲ ਅਲੱਗ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਦਾ। ਸੋ ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਅੰਦੋਲਨ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਿਰਫ ਕੋਈ ਲੋਕ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਨਾਲ ਜੋੜ ਰਹੇ ਸੀ, ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ ਕਾਸਟ ਨਾਲ ਜੋੜ ਰਹੇ ਸੀ ਕਿ ਜੱਟਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਜੱਟਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਜੱਟਾਂ ਤੱਕ ਸੀਮਿਤ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਹੀ ਜੱਟਾਂ ਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਹੀ ਜੱਟਾਂ ਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਦਾ, ਨਾ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਤੱਕ ਸੀਮਿਤ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਇਹ ਪੰਜਾਬ, ਹਰਿਆਣਾ, ਕਿੰਨੇ ਸਟੇਟ ਇਕੱਠੇ ਕੀਤੇ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕੀ ਇੱਕ ਧਰਨਾ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਜਾਂ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦਾ ਹੈ, ਕਿਸਾਨ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਕਿਤੇ ਨੇ। ਸੋ ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦਾ ਇੱਕ ਧਰਨਾ ਹੈ। ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੀ ਮਿਸਾਲ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ। ਸੋ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਸਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲੀ। ਸੋ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦਾ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਅਕਸਰ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਹੁਣ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਸਿਰਫ ਇਸ ਬੇਸ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਇਹ ਬਿੱਲ ਖਤਮ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਲੋਕ ਠੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਜੂਝ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਰਕਾਰ ਸੈਸ਼ਨ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸੈਸ਼ਨ ਖਤਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਕੀ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ ਵਾਪਸ ਲੈ ਸਕਦੀ? ਜੇ ਭੀੜ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣਾ ਹੋਏ, ਸਰਕਾਰ ਬਿੱਲ ਵਾਪਸ ਲੈ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਅਕਸਰ ਹੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਮਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਹ ਉਦਾਹਰਣ ਹੁਣ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੀ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਮਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਹਨੀਆਂ ਉੱਥੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗੱਲਾਂ, ਹੋਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫ਼ੀ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ। ਸੋ ਲੰਗਰ ਹੈ ਉੱਥੇ, ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਲੋਕ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਜੋਸ਼ 'ਚ ਵੀ ਨੇ, ਲੋਕ ਹੋਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨੇ, ਜੋਸ਼ ਵੀ ਹੈ, ਹੋਸ਼ ਵੀ ਹੈ ਉੱਥੇ। ਸਮੱਸਿਆਵਾਂ ਜੋ ਉੱਥੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ, ਟੋਇਲਟ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਉੱਥੇ। ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹਾਉਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਨਹਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਖਾਸ ਗੱਲ ਸੀ ਕਿ VIP ਕਲਚਰ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਉੱਥੇ। ਸੋ VIP
ਸਟੇਜ ਦੇ ਕੋਲ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਜਿੱਥੇ ਸਟੇਜ ਸੀ ਉੱਥੇ ਕਾਰ ਲੈ ਕੇ, ਉੱਥੇ ਉਤਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਰਕਿੰਗ ਮਿਲੀ ਉੱਥੇ ਗੱਡੀ ਲਗਾ ਦਿੱਤੀ। ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਰੋਕ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ, ਕਿੱਥੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਇੱਥੇ ਵੀਆਈਪੀ ਗੱਡੀ ਆਏਗੀ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕੋਈ ਕਲਚਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਹੀ ਉੱਥੇ ਕੀ ਨੇ, ਲੋਕ ਇੱਕ ਆਮ ਕਿਸਾਨ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਹੀ ਆਮ ਲੋਕ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਭੇਦਭਾਵ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀਆਈਪੀ ਕਲਚਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਗਤ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਉੱਥੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਸੁਣਿਆ ਤੇ ਆਈ ਵਿਸ਼ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ, ਪਰ ਉਹ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਅਰਵਿੰਦਰ ਤੇ ਗੈਲੇਕਸੀ ਬਰਾੜ ਜਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਚ ਵਾਲੰਟੀਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਦੇ ਕੁਡ ਨਾਟ ਜੁਆਇਨ ਆਸ। ਬਟ ਜਗਤ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਵੀ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਨਾਈਸ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨੂਰ ਤੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜਾਣਦੀ ਹਾਂ, ਆਊਟ ਆਫ ਅ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਫੀਲਿੰਗ, ਆਊਟ ਆਫ ਪੈਸ਼ਨ ਕਿ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਫਾਰਮਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਚੋਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬਟ ਡਿਊ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਮੇਨ ਰੀਜ਼ਨ ਦੈਟ ਡਰਾਈਵ ਯੂ ਦੇਅਰ? ਲਾਈਕ ਕੁਛ ਲੋਕ, ਦੇਰ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਅਨਦਰ ਕਾਊਂਟਰ ਵਿਊ ਟੂ ਦਿਸ ਕਿ ਦਿਸ ਯੂ ਨੋ ਇਜ਼ ਅ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਟੂ ਚੇਂਜ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਹਿਸਟਰੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਵੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦਾ ਇਟ ਇਜ਼ ਵੈਰੀ ਹਾਰਡ ਟੂ ਐਕਸੈਪਟ, ਔਰ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਇਟ ਦੈਟ ਦੈਟ ਔਰ ਇਜ਼ ਇਟ ਸਮਥਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਦ ਬਿਲਸ ਦੈਟ you know put you in this situation bhi tusi khade hona hi hona siga, so could you tell us about that, how does it directly impact you? Is it out running out of emotions? Because mostly out of this, when I'm talking about this with other people, I think the one prime emotion that comes out is passion, that most of the youth are associated with it because of passion and you know the community feeling, but is it just that, or is it against the corporation ya private? So, ਮੈਂ ਇਹ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਵੀ ਜਦੋਂ ਧਰਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਗਏ, ਦੇ ਵਰ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲੀ ਸਟਾਰਟਡ ਬਾਏ ਸਿਟਿੰਗ ਇਨ ਫਰੰਟ ਆਫ ਦ ਜੀਓ ਪੈਟਰੋਲ ਪੰਪ, ਇਫ ਆਈ ਐਮ ਨੋਟ ਰੋਂਗ, ਐਂਡ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਨੇ ਲੋਕੀ ਉੱਥੇ ਮੋਬਿਲਾਈਜ਼ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਸੀ, ਦੇ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਦੈਟ ਫਾਈਟ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਵਿਦ ਦ ਕੰਪਨੀ, ਦ ਫਾਈਟ ਇਜ਼ ਅਗੇਂਸਟ ਦ ਲੋਜ਼, ਐਂਡ ਦੇ ਨੀਡ ਟੂ ਸਟਾਰਟ ਯੂ ਨੋ ਟੇਕਿੰਗ ਇਟ ਅਪ ਵਿਦ ਦ ਲੋ ਮੇਕਰਸ, ਤਾਂ ਦੇ ਸਟਾਰਟਡ ਸ਼ਿਫਟਡ ਟੂ ਦ ਡੈਲੀ ਬਾਰਡਰਸ ਐਂਡ 6 or 7 ਬਾਰਡਰਸ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਵਟ ਇਜ਼ ਇਟ ਦੈਟ ਟੁੱਕ ਯੂ ਦੇਅਰ, ਵਟ ਵਾਜ਼ ਇਟ ਦੈਟ ਟੁੱਕ ਯੂ ਦੇਅਰ? ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਚੇਂਜ ਆਏਗਾ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਦੀ ਇੱਕ ਰੀਜ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰੀਜ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਰੀਜ਼ਨ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਗੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਬਿਲਜ਼ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੋਵੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਾਂ ਇੰਸਟੈਂਟ ਰੀਜ਼ਨ ਕਹੀਏ, ਤਤਕਾਲੀ ਕਾਰਨ ਸੀ ਜਿਹੜਾ, ਉਹ ਇਹ ਕਾਰਨ ਬਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਲੋਜ਼ ਆਏ। ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਗੁੱਸਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਸਰਕਾਰਾਂ ਮੂਵ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕਿ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਰੀਜ਼ਨ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰ ਗਈ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸੰਘਰਸ਼ ਹੈ ਕਦੀ ਟਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੋਂ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਵੀ ਪਹੁੰਚਦੇ ਸੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ, ਤਮਿਲਨਾਡੂ ਤੋਂ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਆਏ ਸੀ। ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਰੀਜ਼ਨ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ, ਜਦੋਂ ਰੀਜ਼ਨ ਕਦੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ। ਹੁਣ ਇਹ ਕਿ ਬੂਸਟ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ, ਚਾਹੇ ਬਿੱਲ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ, ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਗਏ। ਸੋ ਸਰਕਾਰਾਂ ਖਿਲਾਫ਼ ਰੋਸ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਜੋ ਬਿੱਲਸ ਵਾਪਸ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਸਮਝਣ ਲੱਗ ਗਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਖੜੇ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਕ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਫੀਲਿੰਗ ਵੀ ਆ ਗਈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦਾ ਉੱਥੇ ਗਿਆ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾਣਾ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ। ਹੁਣ ਈਵਨ ਕਿ ਲੋਕ ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜੋ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਬਿੱਲ ਬਣਾਏ ਨੇ ਇਹ ਬੜੇ ਹੀ ਸਹੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਣਾਏ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸਲਾਹ ਲੈ ਕੇ ਬਣਾਏ ਨੇ। ਜੀ ਹਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮਾਨਸਾਹੀਆ ਜੀ ਵੀ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਆਫ ਦ ਸੋਸ਼ਲਿਸਟ ਪਾਰਟੀ ਆਫ ਪੰਜਾਬ, ਤੇ ਕੱਲ ਵੀ ਕੁਡ ਨਾਟ ਕਨੈਕਟ ਵਿਦ ਯੂ ਹਰਿੰਦਰ ਜੀ, ਤੇ ਔਨ ਦ ਸੇਮ ਨੋਟ ਪਲੀਜ਼ ਫੀਲ ਫਰੀ ਟੂ ਕਨੈਕਟ ਐਂਡ ਸੇ ਵਟ ਐਵਰ ਯੂ ਵਾਂਟ ਅਬਾਊਟ ਦਿਸ। ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਦੀ ਵੀ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤੇ ਵਾਲੰਟੀਅਰ ਕਿਉਂ ਜੁੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਇਮੋਸ਼ਨ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਦੈਮ ਦੈਟ, ਵੈਦਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਅ ਕਮਿਊਨਲ ਫੀਲਿੰਗ ਔਰ ਵੈਦਰ ਇਟਸ ਅ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਥਿੰਗ ਔਰ ਇਟਸ ਅ ਪੈਸ਼ਨ ਔਰ ਇਜ਼ ਇਟ ਰੀਅਲੀ ਸਟੈਂਡਿੰਗ ਅਗੇਂਸਟ ਦ ਲਾਅ ਔਰ ਦ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਹਾਊਸਿਸ। ਸੋ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ ਟੇਕ ਇਟ ਅਵੇ ਫਰਮ ਯਾ। ਨਮਸਕਾਰ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ, ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ 25 ਤਰੀਕ ਤੋਂ ਇਸ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਮੂਵ ਕੀਤਾ ਸੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜੋ ਜੋਸ਼ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ, ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਅਗਵਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨਾਂ ਦੀ, ਸਾਰੇ ਸਾਥੀ ਸਾਰੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਸਾਡੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਆਪ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਤੇ ਹਮ ਅੱਗੇ ਚੱਲੇਂਗੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਬੈਰੀਕੇਡ ਤੋੜਦੇ ਅੱਗੇ ਚਲੇ ਗਏ,
ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੋਲ ਪਲਾਜੇ ਹਰਿਆਣਾ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਮਾਨਸਾ ਸਾਈਡ ਸੇ ਹੂੰ ਬਠਿੰਡਾ ਮਾਨਸਾ ਤੇ ਹਮਨੇ ਦੇਖਾ ਹੈ ਕਿ ਹਮਾਰੀ ਯਹਾਂ ਬਾਹਮਨ ਵਾਲਾ ਬਾਰਡਰ ਹੈ ਰਤੀਆ ਕੇ ਪਾਸ ਵਹਾਂ ਬੜੇ ਬੈਰੀਕੇਟ ਲਗਾਏ ਹੋਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੇ ਟਰਾਲੇ ਬੜੇ ਟਰੱਕ ਔਰ ਮੈਨੇ ਦੇਖਾ ਕਿ 5 ਮਿੰਟ ਕੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ ਜੋ ਕੰਡਿਆਲੀ ਤਾਰ ਵਹਾਂ ਲਗਾਈ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸਕੋ ਕਿਆ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਕੇ ਪਾਸ ਪਲਾਸ ਥਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਸੀ ਕਿ ਉਸਕੋ ਠਾਕਰ ਫੈਂਕ ਦੀਆਂ ਜੋ ਜੇ ਸੀ ਬੀ ਸੇ ਬੜੇ ਪੱਥਰ ਲਗਾਏ ਹੋਏ ਸੀ ਉਸਕੋ 5 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਪਾਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਸੋ ਇਤਨਾ ਜੋਸ਼ ਜੋ ਬਣਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਆਜ ਸੇ 38 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਵੋ ਆਜ ਵੀ ਬਰਕਰਾਰ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਹੂੰ ਕਿ ਹਮ ਪੰਜਾਬ ਵੈਸੇ ਦਿੱਲੀ ਵੀ 2 ਵਾਰ ਜਾਏ ਔਰ ਹਮ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਗਾਂਵ ਗਾਂਵ ਮੈਂ ਘੁੰਮ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਮਾਰੀ ਯਾਤਰਾ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਕ ਵੀ ਪਿੰਡ ਬਚਾਓ ਪੰਜਾਬ ਬਚਾਓ ਉਸੇ ਹਮ ਗਾਂਵ ਕੇ ਹਰੇਕ ਗਾਂਵ ਮੈਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਪਿਛਲੇ 1 ਮਹੀਨੇ ਸੇ ਹਮ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੈ ਇਸਸੇ ਸੋ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਹੈ ਵੋ ਵੀ ਧਰਨੇ ਕੀ ਬਾਤ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਭੋਗ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੋਈ ਔਰ ਕਿਸੀ ਕਾਰਯਕ੍ਰਮ ਮੈਂ ਹੈ ਵੋ ਸਭੀ ਕੇ ਪਾਸ ਤੋ ਏਕ ਹੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਕਿਆ ਬਣੇਗਾ ਦਿੱਲੀ ਕਾ ਕਿਆ ਸੰਘਰਸ਼ ਮੈਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਕੋਈ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸੋ ਦਿਨ ਰਾਤ ਜੇ ਬਾਤੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਭਾਰਤ ਬਦਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੋ ਹਮਨੇ ਦੇਖਾ ਹੈ ਕਿ ਏਕ ਸਾਥੀ ਕੋਈ ਰੋਹਤਕ ਕੇ ਪਾਸ ਗਾਮ ਥਾ ਉਹ ਆਪਣੀ ਗਾੜੀ ਲੈ ਕਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਥਾ ਤੇ ਉਸਨੇ ਦੇਖਾ ਕੁਛ ਲੇਡੀਜ਼ ਵਹਾਂ ਟਰਾਲੀ ਮੈਂ ਬੈਠੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੋਚ ਰਿਹਾ ਥਾ ਹਰਿਆਣ ਵੀ ਥਾ ਕਿ ਜੇ ਅਗਰ ਹਮਾਰੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਜਾਤੀ ਤੋ ਜਹਾਂ ਕੋਈ ਉਨਕੋ ਕੱਪੜੇ ਬਦਲਨੇ ਪੜਤੇ ਹੈ ਕੋਈ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋਨੇ ਹੈ ਤੋ ਜੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹਮਾਰੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਕੋ ਵੀ ਆ ਸਕਤੀ ਸੀ ਤੋ ਉਸਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹਮਾਰੀ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀ ਸੀ ਮੈਂ ਜਹਾਂ ਉਹ ਟਰਾਲੀ ਖੜੀ ਸੀ ਮੈਂ ਗਿਆ ਤੋ ਉਨਕੋ ਲੇਡੀਜ਼ ਕੋ ਲੈ ਕਰ ਵਹਾਂ ਆਪਣੇ ਗਾਂਵ ਸਾ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸਾ ਵਹਾਂ ਲੈ ਕਰ ਗਿਆ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ 10 ਲੇਡੀਜ਼ ਗਈ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ 50-60 ਗਈ ਔਰ ਗਾਂਵ ਕੇ ਲੋਕੋ ਨੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਖੋਲ ਦੀਏ ਵੀ ਆਪ ਹਮਾਰੇ ਆਓ ਹਮਾਰੀ ਵਾਸ਼ਿੰਗ ਮਸ਼ੀਨੇ ਯੂਜ ਕਰੋ ਹਾਂ ਹਮਾਰੇ ਟੋਇਲੇਟ ਯੂਜ ਕਰੋ ਵੋ ਹਮਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਹੈ ਨਾ ਚੁੰਨੀਓ ਬਟਾ ਲਈ ਉਹਨੇ ਉਹ ਹਰਿਆਣਵੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਕੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੇ ਚੁੰਨੀਆਂ ਬਟਾ ਲਈ ਉਹ ਆਗੇ ਸੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਬਣ ਗਏ ਵੀ ਗਾਹਾਂ ਸੇ ਆਗੇ ਕੋਈ ਹੋਊਗਾ ਤਾਂ ਹਮ ਏਕ ਦੂਸਰੇ ਕੇ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀ ਮੈਂ ਭਾਗ ਲੇਂਗੇ ਸੋ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਔਰ ਹਰਿਆਣੇ ਕਾ ਕਲਚਰ ਕਾਫੀ ਵੰਡ ਕੇ ਸਮੇਂ ਸੇ ਜਬ ਨਵਾਂ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾ ਥਾ ਉਸ ਸਮੇਂ ਸੇ ਟੂਟਾ ਪੜਾ ਥਾ ਤੇ ਜੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਚਾਲੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਥੇ ਉਸਕੋ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੇ ਇਹ ਕਰ ਦੀ ਹੈ ਸੋ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਸਾਥ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬੜੇ ਧੱਕੇ ਹੋਏ ਹੈ ਜਬ 47 ਵੇਲੇ ਵੰਡ ਹੋਈ ਉਸ ਸਮੇਂ ਹਮਾਰਾ ਆਧਾ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੇਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਹਮ ਤੋ ਵਹੀ ਵਹੀ ਚਾਹਤੇ ਥੇ ਕਿ ਉਹ ਏਕ ਹੋ ਜਾਏ ਅਬ ਫਿਰ ਹਿਮਾਚਲ ਔਰ ਹਰਿਆਣਾ ਤੋੜ ਦੇ ਹਮਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਸੇ ਸੋ ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਮਿਲਾ ਹੈ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਕੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕਿ ਹਮ ਸਭ ਏਕ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਇਸ ਕੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੁਨੀਆਂ ਮੈਂ ਚਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸੋ ਪੰਜਾਬ ਮੈਂ ਕਹੀਂ ਨੌਜਵਾਨੋ ਕਿ ਵਹਾਂ ਦਿੱਲੀ ਸੇ ਆਜ ਵੀ 3 ਨੌਜਵਾਨ ਪੰਜਾਬ ਹਮਾਰੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਕੇ ਉਨਕੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਬਠਿੰਡਾ ਕੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸੀ ਤੇ ਵੋ ਉਨਕੀ ਲਾਸ਼ੇ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕੋਂ ਕਾ ਉਤਸ਼ਾਹ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਕੇ ਔਰ ਫਿਰ ਵੀ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ ਇਤਨੀ ਸਰਦੀ ਹੈ ਇਤਨੀ ਠੰਡ ਹੈ ਜੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਦਬਾਅ ਹੈ ਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਕੇ ਲੋਕ ਅਭੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਰਹੇ ਇਸ ਬਾਤ ਕੋ ਕਿ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਚਲੇਗਾ ਜੇ ਔਰ ਜੈਸੇ ਜੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੈ ਨਾ ਵੀ ਹਮ ਇਨਕੋ ਕਾ ਦੇਂਗੇ 10 ਦਿਨ ਕੇ ਬਾਅਦ 20 ਦਿਨ ਕੇ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਲੋਕ ਤੋਂ ਅਭੀ ਇਤਨੇ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਹੈ ਕਿ ਜੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਚਲੇਗਾ ਤਾਂ ਹਮ 6 ਮਹੀਨੇ ਵੀ ਇਸਮੇ ਲੱਗੇ ਰਹੇਂਗੇ ਔਰ ਇਸਕਾ ਬੂਸਟ ਇੰਡੀਆ ਕੇ ਅਦਰ ਲੋਕੋਂ ਸਭ ਸਟੇਟੋ ਮੇਂ ਵੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਜੁੜ ਰਹੇ ਹੈ ਤੇ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਇਸ ਕੀ ਅੰਦੋਲਨ ਕੇ ਲਈ ਕਿ ਮੈਂ ਵਹਾਂ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਸੇ ਚੱਲ ਕਰ ਕਿਸਾਨ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਔਰ ਜੈਸਾ ਮੈਂ ਕੱਲ ਵੀ ਸੁਣਾ ਸਾ ਕਿ ਯੂਪੀ ਮੈਂ ਪਾਂਡੇ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਹੈ ਥੋੜਾ ਕਮ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਯੂਪੀ ਔਰ ਅਦਰ ਸਟੇਟ ਸੇ ਵੀ ਲੋਕੋ ਕਾ ਇਸਮੇਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਾ ਗੈਰ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕੋ ਕਾ ਇਸਮੇਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਬਾਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਔਰ ਇਸਕੋ ਹੋਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਏ ਜਿਤਨਾ ਲੰਮਾ ਚੱਲੇਗਾ ਉਤਨਾ ਲੋਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੁੜੇਂਗੇ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਸੇ ਔਰ ਹਮ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਚਾਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਇਸੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਮੂਵਮੈਂਟ ਜੋ ਦੇਸ਼ ਮੇਂ ਆਏਗੀ ਨਈ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਆਏਗੀ ਇਸਕਾ
नए साल के प्रोग्रामों में कनाडा में हमने देखा, वैनकूवर में देखा, वहां अमेरिका में देखा, बड़े प्रोटेस्ट हुए किसानों के हक में। सो एक नवी क्रांति की जो हम लगे हुए से भक्त सिंह का राज जहाँ भक्त सिंह कहो या देश चाहता था उसकी कल्पना हमारे अंदर है और दुनिया एक हो रही है। अभी हमारे लोग कनाडा में, अमेरिका में, आप भी पढ़ रहे हैं, वहां स्टूडेंट हैं, वो सोच रहे हैं हमारा देश भी ऐसा होना चाहिए था। सो ये एक अच्छी मूवमेंट है, इसको बरकरार रखेंगे और हम सब लोग लगे हुए हैं और नौजवानों को चाहते हैं कि बढ़ चढ़ कर इसमें भाग लें और हर घर में एक व्यक्ति वहां जाना चाहिए और जाकर देखना चाहिए। संघर्ष कदे भी पिकनिक स्पॉट नहीं बनते, संघर्ष का नाम ही बड़ा है, तो वहां प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम होती है, समस्या ही होती है और उससे लड़ना ही संघर्ष है। सो हम तो इससे जन्म ही संघर्ष से लिया है, किसानों ने, मजदूरों ने, कीर्तियों ने। सो अब बड़ा एक कुंभ का मेला है जो इस में जाएगा, वो देखेगा कि क्या वहां लगा हुआ है, बॉर्डरों पर कितने लोग चल रहे हैं, कितने आ रहे हैं, एक संयम है लोगों के पास। कोई साबुन बांट रहा है तो एक साबुन ही लेगा, कोई दूध देने आता है तो एक गिलास ही लेगा, तो एक संयम से चल रहे हैं, कोई वेस्टेज नहीं है उत्थे, लंगर भी चल रहे हैं, खाने भी चल रहे हैं, धरने भी ला रहे हैं। और पंजाब के मैं एक जो हमारे फोक गायक या कलाकार ने बड़ा बड़ा योगदान इस संघर्ष में दिया, जो नाट्यम कलाकार ने नाटक के थिएटर के वो भी नाटक कर रहे ने, नुक्कड़ नाटक कर रहे ने, और वहां भी कर रहे हो जहां भी गांव में आकर कर रहे ने पंजाब में, हर जहां कोई 20-50 लोग इकट्ठे होते हैं उनको स्नेहा देते हैं कि आप चलो दिल्ली चलो। सो ये बड़ी जागृति आ रही है, तो हम सभी ये कामना करते हैं, सभी देश के लोग अब उठने का बेला है, उठ जवाना उठो उठने का बेला। उन बेला आ गया है कि जो मोदी सरकार ने बड़ा दमन किया था पिछले 6 सालों से, उसको हटाइए और कोई देश को नई तरक्की पर लेकर जाइए। बिल्कुल सही बात कही आपने हरिंदर जी, और जिस किस्म का यहाँ पे आपको एका देखने को मिल रहा है बिल के लिए और जो सही के लिए लड़ रहे हैं, जो अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, उनके उनके जोश को देख के, आधे लोग तो मुझे लगता है उनके जोश को देख के साथ में लग रहे हैं कि और मुद्दे की बात भी आई थिंक ज्यादातर लोगों को इस टाइम फॉर द फर्स्ट टाइम आई थिंक दिस इज अ मूवमेंट जहां पे पीपल आर वेरी वेल इन्फॉर्म्ड, क्योंकि इसके साथ इतने पढ़े लिखे लोग भी और पीपल हु आर ट्राइंग टू रीच आउट इन एवरी वे पॉसिबल, कोई अपने जैसे आपने कहा गानों के जरिए, कोई अपने आर्ट के जरिए, कोई कार्टून बना रहा है, कोई डॉक्यूमेंट्रीज बना रहा है, कोई ब्लॉग लिख रहा है, एवरी सिंगल पर्सन इज ट्राइंग टू डू देयर पार्ट इन वॉट एवर वे पॉसिबल। एंड जैसे आपने बताया कि हाँ यूपी से भी लोग जुड़ रहे हैं, महाराष्ट्र से भी आई हर्ड की बहुत सपोर्ट आ रही है राज्य। So on a similar note, we have with us Mr. Galaxy Barar, जो कि गंगानगर किसान समिति के head spokesperson हैं राजस्थान से, और ये भी सिंघू border पे शुरू से protest में साथ रहे हैं। So Galaxy जी, आप अपना experience बताएंगे कि आप क्यों इसके साथ जुड़े और कैसे जुड़े और क्या चल रहा है, please enlighten us। सबको सत श्री अकाल और नमस्कार जी। मैं इस आंदोलन में शुरू से जुड़ा रहा हूं, जब ये पहले तैयार हो रहा था ना, जब इसकी रूपरेखा तैयार की जा रही थी तब से मेरा संगठन और मैं इससे जुड़ा हुआ हूं। जब से किसान जथेबंदियां इकट्ठी हो रही थी, एक मंच पर आ रही थी, तब से हम इसको देख रहे हैं। उसके बाद ये जो टोल नाके फ्री कराए गए पंजाब में, और उसके बाद जो 25 तारीख को दिल्ली की तरफ कूच किया गया, वो देखा, सिंघू बॉर्डर देखा, टिकरी बॉर्डर देखा, और अब हमने पिछले 12 तारीख से हम शाहजहांपुर बॉर्डर पे थे। जो शाहजहांपुर बॉर्डर था वो हमने 25 तारीख को 6 लेन रोड का, जो जयपुर दिल्ली हाईवे रोड है, वो हमने रोकी थी, और उसके बाद हमने उसका जो दूसरा पार्ट था 6 लेन का वो हमने रोका था 25 तारीख को। और आज हम शाहजहांपुर से कोई 35 किलोमीटर हरियाणा में एंटर कर गए हैं, आगे बढ़ रहे हैं।
तो इस अंदोलन में जो कुछ मैंने देखा ना, वो एक तो दुनिया छोटी होती नजर आई मेरे को। यहाँ पर महाराष्ट्र का किसान भी था, गुजरात का भी था, एमपी का भी है, सभी है। हमारे वाले बॉर्डर पे महाराष्ट्र से भी किसान आए और गुजरात से भी किसान आए। जो मोदी जी इतना बढ़ चढ़ कर प्रेजेंट कर रहे हैं कि गुजरात मॉडल, गुजरात मॉडल, जो गुजरात से किसान आया वो भी हमारे इतना परेशान है, पर हमारी परेशानी ये है कि हमने एमएसपी का स्वाद चखा हुआ है। जो पंजाब का किसान है, जहाँ हरियाणा का किसान है, जहाँ उत्तरी राजस्थान का किसान है, या कुछ एरिया यूपी का है, इन्होंने अपनी फसल एमएसपी पर बेची हुई है। ये इस आंदोलन में ज्यादा इस एरिया के किसान होने का कारण भी यही है कि जो ये एरिया है यहाँ पर एमएसपी लागू है, बाकी के किसान जो है ऑल ओवर इंडिया वहां पर एमएसपी लागू नहीं है। हमारे किसान अगर अपना चावल बेचते हैं या कनक बेचते हैं या चना बेचते हैं, कुछ भी बेचते हैं, एमएसपी पर बेचते हैं। इसलिए जो ये कह रहे हैं कि इस एरिए के किसान ज्यादा है, उसका मुख्य कारण ये है कि यहाँ पर ये किसान एमएसपी पर निर्भर हैं, और अगर एमएसपी बंद होगी तो हमारे ऊपर ही ज्यादा प्रभाव पड़ेगा। कल भी एक बात चल रही थी कि मोदी जी जो बिल लेके आए, इसमें कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है, ये है, वो है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का जो सबसे बढ़िया उदाहरण है इंडिया में, वो गन्ने की खेती है जी। गन्ने की खेती सबसे बढ़िया उदाहरण है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का। और सबसे फेल उदाहरण है जी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग इसी में, कि किसानों का पिछले दो दो साल, तीन तीन साल का बकाया सरकार की मिलों की तरफ भी अड़ा हुआ है और प्राइवेट जो मिलें हैं उनकी तरफ भी अड़ा हुआ है। ये कह रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में आपको फायदा होगा। अगर हमारे को फायदा होगा तो फिर गन्ने की खेती में क्यों नहीं हो रहा है, हमारी पेमेंट टाइम पर क्यों नहीं हो रही है? अगर कोई भी अपनी चीज बेचता है तो उसका मैक्सिमम टू मैक्सिमम बाजार में बेचते हैं तो 8-10 दिन में पेमेंट हो जाती है। और अगर हम शुगर केन गन्ना बेचते हैं, सरकार को बेचें चाहे प्राइवेट बेचें, हमारी पेमेंट चाहे यूपी की मिल ले लो, चाहे महाराष्ट्र की मिल ले लो, चाहे आप पंजाब की कोई भी मिल का रिकॉर्ड उठा के देख लो, दो दो साल, तीन तीन साल तक हमारी पेंडिंग पड़ी रहती है जी। तो मोदी सरकार को पूछने वाला मैं ये पूछना चाहता हूँ कि अगर आप कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को कहते हो कि ये बढ़िया फॉर्मूला है, तो ये वहां पर लागू क्यों नहीं होता है? दूसरी बात, एक इन्होंने कहा है कि मंडी सिस्टम खत्म नहीं होगा जी। तो मैं आपको बताऊं मंडी सिस्टम कैसे खत्म होगा। आप सभी लोग जो इंडिया में रहते हैं, जो बाहर रहते हैं उनका मैं नहीं कह सकता, जो इंडिया में रहते हैं, पिछले दो साल में हर बंदे के पास जियो का फोन है जी। जियो ने फ्री ऑफ कॉस्ट अपने फोन बांटे, फ्री में सिम दिए, फ्री में टॉक टाइम दिया, सभी ने बड़े चाव से फोन लिए उनके। उसके बाद उसका बैड इफेक्ट क्या हुआ, सरकार ने नहीं पूछा भी आप फ्री में क्यों बांट रहे हो। आप एक सरकार का काम होता है कि मंडी के बीच में थोड़ा सा वो बना रहे, सिस्टम बना रहे कि कोई ऐसा काम ना हो, एक रेस बनी रहे। तो इन्होंने रेस खत्म कर दी। आपको पता होगा अभी एयरटेल भी घाटे में चल रही है, वोडाफोन और आइडिया कलैप्स होगी और वी बन गई, बीएसएनएल बिल्कुल खत्म हो गई। आज वही जिसने सिमें फ्री बांटी थी जियो ने, वो पहला नेटवर्क बनाया है जिसने आउटगोइंग टू अदर कॉल्स, अदर नेटवर्क, उसकी उन्होंने चार्ज लागू कर दिए हैं जी। तो हम दे भी रहे हैं, दूसरे जितने नेटवर्क दूसरे पैसा ले रहे हैं उतना ही हम जियो को दे रहे हैं। पर इसमें क्या हुआ, जियो ने अपना मोनोपोली बना लिया जी। अब जियो की मोनोपोली बन गई है, अब दूसरी सभी जो कंपनियां खत्म हो गई हैं। इसी तरह इन्होंने मंडी सिस्टम में करना है, बड़े प्राइवेट प्लेयर्स आएंगे, वो अपनी मोनोपोली बनाएंगे और मंडी सिस्टम को बिल्कुल क्लैप्स कर देंगे। क्लैप्स कैसे करेंगे उसका मैं आपको बताता हूं। ये बोल रहे हैं कि मंडी सिस्टम चलता रहेगा, मंडी सिस्टम चलता रहेगा। मंडी में अगर हम फसल बेचते हैं तो हमारे को 8% टैक्स लगता है जी। कोई राज्य टैक्स लगता है, कोई स्टेट टैक्स है, कोई गवर्नमेंट टैक्स सेंटर का टैक्स है, वो 8% टैक्स पड़ता है। मान लीजिए मैं 1000 की फसल बेचता हूं तो मेरे को 80 रुपए उसके ऊपर टैक्स लग जाता है। अब देखिए अगर मैं वो बाहर बेचूंगा तो बाहर वाला व्यापारी मेरे को बोलेगा कि मैं आपको 1000 रुपया पूरा दूंगा। जो मेरे जैसा आम किसान है वो सोचेगा मेरे को 80 रुपए ज्यादा मिल रहे हैं तो मैं प्राइवेट में बेचूं। मंडी में कोई नहीं जाएगा। जब हम मंडी में नहीं जाएंगे, प्राइवेट में बेचेंगे, वही 80 रुपए जो हमने टैक्स में देने थे वो हमें ज्यादा मिलेंगे
और हम मंडियों में जाना बंद कर देंगे। कुछ टाइम बाद मंडियों में कोई नहीं जाएगा, मंडियां खत्म हो जाएंगी, खुद ब खुद खत्म हो जाएंगी। तो इन्होंने कहना है कि जो FCI सरकारी खरीद केंद्र है, जो सरकार के लिए खरीद करती है, तो इन्होंने कहना ये तो चिट्टे हाथी हैं, ये तो फ्री में पैसा खर्च हो रहा है, इनको FCI को भी बेच दो, जो इनके गडाउन हैं वो भी बेच दो, जो मंडियां हैं इनमें प्लाट काट कर कॉलोनी काट दो। जब वो सारी मंडियां कट जाएंगी, FCI बिक जाएगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा, उसके बाद असल खेल चालू होगा जी। जो मार्केट से बाहर मेरे को जो 940 रुपए 920 रुपए वाली चीज जो मेरी मंडी में बिक्री थी 920 में और बाहर बिक्री थी 1000 में, जब मंडियां खत्म हो जाएंगी तो फिर असली खेल चालू होगा। वो मेरे को उसी फसल का 200-400 जितना भी उसका दिल करेगा, क्योंकि मोनोपोली हो जाएगी उसकी, कोई बोली देने वाला नहीं रहेगा, सब कुछ खत्म हो जाएगा। उसके बाद सेम जो जियो ने आज किया है, सेम व्यापारी करेगा हमारे साथ। पंजाब के किसान ने ये बात पहले समझ ली, देश के दूसरे जो हिस्से में किसान है उनको बाद में समझ में आई, और पंजाब के किसान ने पहले समझ ली। जिस तरह पंजाब ने आजादी की लड़ाई पहले शुरू की थी, सारा देश 200 साल गुलाम रहा और पंजाब 100 साल गुलाम रहा, पर 100 साल में भी उसने बहुत संघर्ष किए, उसी तरह पंजाब ये जो इस लड़ाई में भी पंजाब अगवा है जी। बाकी मैं मोदी सरकार को कहूं कि मोदी सरकार क्या है ना जी, ये आंदोलन अब तक हम जीत चुके होते हैं अगर सारा UP हमारे साथ लगा होता, क्योंकि मोदी जो है ना जी वो सीटों की काउंटिंग में पड़ गया है। उसने अपनी MP सीट्स काउंट की हैं कि 13 यहाँ पर पंजाब में है और 8-10 यहाँ पर हरियाणा में है। पंजाब में से उसको पहले भी कुछ नहीं मिल रहा था, और हरियाणा में से जो 1-2 मिलनी थी वो ना मिलेंगी, तो उसको लगता है कि मैं वो सीट्स मैं दूसरी स्टेट्स में से ले लूंगा। पर मैं मोदी को ये बता दूं आपके माध्यम से कि मोदी इस काउंटिंग को गलत कर रहा है, ये आंदोलन लंबा चलेगा, तो हमारे साथ हमारे यूपी के भाई भी कंधे से कंधा लगा के खड़ेंगे। अभी कम संख्या में है, पर जिस तरह से इस आंदोलन का प्रचार हो रहा है, मेरे को नहीं लगता कि आने वाले अगर 2 महीने या 6 महीने में आंदोलन चले तो पंजाब के लोग पीछे नहीं हटेंगे, हमारे राजस्थान के लोग पीछे नहीं हटेंगे। हम अगर आज 35 किलोमीटर आगे बढ़े हैं तो मेरे को लगता है कि आने वाले दिनों में हम अपना जो ताकत है और बढ़ाकर हम इसको अपने संघर्ष को जयपुर रोड से इसको कहते हैं नोएडा के बीच में कहीं भी केंद्रित करेंगे, अपना अड्डा वहां पर बनाएंगे और मोदी के ऊपर और दबाव बनाएंगे। गैलेक्सी जी, इसी बात पे आप मुझे, क्योंकि आप वहाँ किसान समिति के हेड हैं राजस्थान से, आप डायरेक्टली किसानों के साथ डील करते हैं, आप हमें एक चीज बताएंगे कि पंजाब और हरियाणा में जो MSP सेट की जाती है और ये जो नए बिल्स आए, ये यूपी में फेल क्यों हुए और गुजरात में ये सक्सेस मॉडल हमें क्या दिखाया जा रहा है, तो इसमें फर्क क्या है, आप हमें थोड़ा सा इस पे जानन पाके जरा दसेंगे प्लीज। नहीं, मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि MSP आप किसी भी यूपी वाले से पूछोगे ना जी, भी आप अपनी फसल की कनक जो गेहूं कहते हैं, गेहूं आप किस रेट पर बेचते हैं, तो आपको कहेंगे भी हम 1400 रुपए में बेचते हैं, जबकि उसका MSP 1900 समथिंग है। पंजाब का कोई भी किसान है वो MSP के बिना नहीं बेचता है, वो अपनी हर फसल उसको वो पहले से ही इस बात पर प्रिपेयर्ड है कि उसने अपनी फसल MSP पर ही बेचनी है। जबकि यूपी और बिहार में तो 2006 से बंद है, पर MSP कहीं पर भी लागू नहीं है। कहने को तो MSP है, आए वर्ष नई MSP घोषित की जाती है ऑल ओवर इंडिया, पर वो लागू नहीं है। MSP पर फसल खरीद सिर्फ और सिर्फ पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान और कुछ हिस्सा यूपी का है जी, यहाँ पर MSP पर सरकार खरीद करती है, इसके अलावा किसी एरिए में MSP पर खरीद नहीं की जाती है। आप चाहे किसी भी एरिया से पूछ लेना, कोई एरिया में MSP खरीद नहीं की जाती, इसीलिए तो ये आंदोलन यहाँ पर खड़ा हुआ है, क्योंकि ये मुख्य लड़ाई MSP की है। तो गैलेक्सी जी, ये जो RTA का इसके अंदर एक बहुत बड़ा रोल है और ये बिल्स के थ्रू भी बहुत काफी प्रोपोगेट किया जा रहा है कि मिडिलमैन खत्म हो जाएगा। देखिए, एज एन आउटसाइडर हमारी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर मिडिलमैन खत्म हो जाता है तो अगर किसान डायरेक्टली कॉर्पोरेट को बेच पाएगा तो दिस इज वन अनदर लेवल ऑफ प्रॉफिट दैट यू आर रिसीविंग। बट इस पूरे साइकिल में अगर ये मिडिलमैन निकल जाता है, मैंने बहुत सारे किसानों से ये सुना कि उनको ये RTA सिस्टम खत्म नहीं करना, उनको ये चाहिए।
सो इसका क्या रोल है, मतलब आप जब कोई छोटा किसान है बड़ा किसान है वो मंडी में जाके फसल बेचता है तो उसमें अभी क्या फर्क है और इस बिल के इंट्रोड्यूस होने के बाद क्या फर्क हो जाएगा? मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ कि जो बाहर का आदमी है ना जी, वो सोचता है कि ये मिडिल मैन है, मिडिल मैन निकलने से किसान का फायदा होगा। मैं आपको एक बढ़िया सा एग्जांपल देता हूँ। हमारे यहाँ पर एक HDFC बैंक है, बहुत बड़ा सिस्टम है उनका HDFC बैंक का, वो हमें कृषि लोन देता है जी, कृषि KCC कहते हैं उसको। और KCC कितनी मिलती है आप सोचकर हैरान रह जाओगे। KCC का मतलब होता है भी आपको फसल बीजने और फसल के पालन पोषण के लिए खर्चा दिया जाता है, बेसिकली उसका मोटिव ये है। और वो KCC कितनी मिलती है हमें, वो हमें पंजाब के एक एकड़ पर तकरीबन तकरीबन 2 लाख रुपया मिलता है जी। मैं पूछना चाहता हूं सरकार से भी, 2 लाख में 2 लाख रुपया खर्चा हम किस फसल पर करेंगे? हमने सोना नहीं उगाना है, हमने कनक उगानी है। सरकार की नीयत में खोट है, सरकार हमें चाट पर लगा रही है। हमारे भोले वाले किसानों को ये कह रही है कि आप 2 लाख रुपया कर्ज उठाओ। जिस खेत का ठेका अगर मैं उसको किराए पे चढ़ाता हूं तो 50,000 है, अगर मैं खुद खेती करूंगा तो वो मैं ज्यादा से ज्यादा 60,000 कमा लूंगा। उस खेत में हमें खेती करने के लिए 2 लाख रुपया दिया जा रहा है, हमें जान बूझ कर कर्जई किया जा रहा है। अगर मैं एक बार 2 लाख रुपया ले लूंगा उनसे एक एकड़ पर, तो सरकार को मालूम है ये तो कर्जा उतार सकता ही नहीं है कभी, ये तो कर्जा उतारेगा नहीं, तो इसकी जमीन एक ना एक दिन कुर्क होगी। कुर्क होगी तो लेने वाला कौन होगा? बैंक। बैंक के आगे ये यही कंपनीज होगी, ये कॉर्पोरेट्स है ना, यही होंगे। आड़ती में क्या था, अगर हम आड़त के पास पैसा लेने जाते थे तो आड़ती की एक लिमिट थी, उसको मालूम था कि इसकी इस फसल पर कितना खर्चा होना है। मान लीजिए अगर मेरे को नरमा बोना है, कपास बोनी है, तो वो मेरे को एक एकड़ पर ज्यादा से ज्यादा 4-5 हजार देता था। अगर मैंने कणक बोनी है तो वो मेरे को 2-3 हजार देता है। उसको मालूम है कि इसको इतना ही खर्चे की जरूरत है, ज्यादा पैसा दूंगा तो मेरा पैसा डूब जाएगा, वो अपना पैसा डुबाना नहीं चाहता। पर जो बैंक सिस्टम है, जो कंपनीज है, कॉर्पोरेट्स है, ये जानबूझकर इनके पास सरप्लस पैसा पड़ा है, वो पैसा बैंक में अगर रखते हैं तो इनको उसका इंटरेस्ट ज्यादा नहीं मिलता है। तो ये क्या कहते हैं कि ये पैसे को मार्केट में फेंको, अगर मार्केट में जिमीदार के पास जाएगा तो एकदम से वो बूम आएगा। इसलिए ये जानबूझकर सरकार हमें कंपनियों और बैंकों के गिरवे रखना चाहती है जी। हम तो आड़ती सिस्टम में आड़ती हैं, अगर इतने बुरे होते हम तो पिछले 150-200 साल से हमारी आड़ती हैं। आप देखेंगे कहीं कहीं पर तो पंजाब वालों की आड़तियां 3-3, 4-4 पुश्तों से एक ही दुकान से हैं। अगर वो आड़तियां हमें लूटता होता तो हम इतना लंबा क्यों चलते? और दूसरी बात, अगर बचोलिया निकालना भी है तो निकाल दो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। पर आप ये क्यों नहीं कहते कि MSP गारंटी है? अगर सरकार, अगर कोई प्राइवेट प्लेयर भी आता है, मान लीजिए प्राइवेट प्लेयर खरीदना चाहता है, खरीद ले, हमें कोई दिक्कत नहीं है, आपत्ति नहीं है। पर उसकी अगर बोली MSP पर, MSP के नीचे उठेगी तो उस जो भी वो प्राइवेट प्लेयर होगा उसको कोई सजा का प्रावधान तो हो ना। मान लीजिए हमारा MSP 1900 रुपया है, तो अगर बोली, अगर प्राइवेट प्लेयर ने खरीदना तो 1900 प्लस से खरीदे, वो कोई दिक्कत नहीं है, बिचौलिया निकल जाए खुद ब खुद ही। पर वो ये नहीं चाहते हैं, वो चाहते हैं कि MSP एक जैसे आपने देखा है ना जी, BSNL अभी तक बिका नहीं है। BSNL कहने को 4G हो गया, सब कुछ है कहने को तो है, पर ग्राउंड पर सभी भारतीयों को पता है भी BSNL एकदम से खत्म हो चुका है। वैसे ही बिल्कुल ये MSP करना चाहते हैं, MSP का हाल करना चाहते हैं भी। कहने को तो MSP होगा पर ग्राउंड पर कुछ भी नहीं होगा उसका। एक्चुअली हाँ गैलेक्सी जी, आपने एक बहुत अच्छा पॉइंट भी यहाँ पे निकाला है, जो आपने किसान क्रेडिट साइकिल की बात करी है, तो मैं इसके बारे में भी पढ़ रही थी। एंड आई थिंक दिस न्यूज डज नॉट गेट आउट that there have been 3,300 farmer suicides ever since in the last 9-10 years, and its majority reason ye credit cycle hi raha hai. I think ye jo credit limits naam se jisko commonly bola jata hai, aur iske tehet har chhota kisan, kyunki hamara jo crop cycle hai ek seasonal crop cycle hai,
एंड स्पेशली इन नॉर्दर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया, यहाँ पे मोस्टली क्रॉप्स का ही यील्ड होता है जो कि एक क्रेडिट बेसिस पे किया जाता है. एंड इंस्टेड ऑफ द आरटीआर नाउ, सो दीज बैंक्स आर प्रोवाइडिंग लोन्स टू द फार्मर्स, बट अनलाइक द आरटीआर हु वुड गिव देम दिस लीश ऑफ टाइम कि एक टाइम फ्रेम के अंदर वो उनसे वापस ले लेता है और अपना प्रॉफिट मार्जिन रख लेता है. एंड क्योंकि वो उसी कम्युनिटी का होता है तो वो बाद में भी उनको एक टाइम लेवरेज देता है, अनलाइक दीज बैंक जिसमें आपका, एंड सिंस इट्स अ सीजनल क्रॉप साइकिल, इट इज बाउंड टू बी यू नो डिपेंडेंट ऑन नेचर. एंड कभी सूखा हो गया, कभी फ्लड आ गया, किसी किसान की अगर फसल मर जाती है और वो ये नहीं पे कर पाता क्योंकि इट्स अ क्रेडिट बेस्ड साइकिल, ये बैंक वाले आके आई थिंक बाहर पोस्टर लगा देते हैं. एंड जो लैंड इसमें मॉर्गेज की जाती है विच इज द ओनली सोर्स ऑफ इनकम, लीव्स देम विद नो चॉइस बट टू यू नो टेक दिस रूट ऑफ किलिंग देमसेल्व्स, विच इज आई थिंक अट्रोशियस. एंड व्हेन आई ट्राइड टू अंडरस्टैंड कि ये क्रेडिट साइकिल ऐसे क्यों दिया जा रहा है, सो आई फेल्ड. लाइक जिसके घर में एक ट्रैक्टर है वो दो ला रहा है, जिसके घर में जिसके दो किले हैं उसके, जिसको जरूरत नहीं है उसके पास भी वो फैसिलिटी पड़ी है जिसको, तो ये क्या मतलब. एंड GMO सीड्स, अनदर प्रोपेगेंडा दैट आई हैव कम अक्रॉस, एंड द हाई कॉस्ट ऑफ दीज सीड्स, द हाई कॉस्ट ऑफ पेस्टिसाइड्स एंड फर्टिलाइजर्स दैट गो अलॉन्ग विद दीज सीड्स, यू नो हैव पुट दिस, पुट एवरी फार्मर इन टू दिस डेट साइकिल दैट इट इज वेरी हार्ड टू गेट आउट. पहले GMO सीड्स उनको बेची जाती हैं जो हाई प्राइस पे है, जो वो स्टोर नहीं कर सकता, उसके बाद उसी को बचाने के लिए उसमें हाई लेवल ऑफ पेस्टिसाइड्स डल रहा है विच इज लीडिंग टू सो मेनी हेल्थ प्रॉब्लम्स इन सो मेनी बेल्ट. एंड कैंसर ट्रेन के बारे में तो हम में से कौन नहीं जानता. देन दिस हाई कॉस्ट ऑफ फर्टिलाइजर दैट गो इन टू दीज सीड्स, सो दिस इवेंचुअली आई थिंक दिस होल सिस्टम इज built upon something that at least as a researcher I fail to understand. So Galaxy ji, aap thoda bata, since you're in the system, as an outsider I fail to understand. Ye kya ho raha hai wahan pe? Aap dekhiye, hame na ji Punjab ko bahut bahut matlab ki buddhu banaya gaya hai. Main kahunga ki Punjab ke jo neta rahe hain wo mere ko samajh nahi aaya ki wo meri to zyada umar nahi hai chalo. और जो मेरे से भी बड़े नेता हैं, जो बुजुर्ग हैं, मैं सोचता हूं कि उन्होंने पंजाब को लुटने क्यों दिया, जो ये नॉर्थन एरिया है इसको लुटने क्यों दिया. हमें हरी क्रांति के नाम पर लूटा गया जी. हरी क्रांति सारे देश को चाहिए थी ना, सारे देश को फसल चाहिए थी. हम तो पहले ही खुशहाल थे, हमको हमारे यहाँ पर फसल पहले भी होती थी, अच्छी यील्ड होती थी. इन्होंने हरी क्रांति के नाम पर हमें यूरिया दी, इन्होंने हरी क्रांति के नाम पर हमको DAP दी, इन्होंने हरी क्रांति के नाम पर हमको स्प्रेज दी, पेस्टिसाइड दिए. वही पेस्टिसाइड यूज कर करके हम कैंसर, हमारे यहाँ पर बठिंडा से एक ट्रेन चलती है जो बीकानेर जाती है, उसका नाम ही कैंसर ट्रेन पड़ गया जी. तो मैं पूछना चाहता हूँ, हमारे वहां पर बीमारी, इतनी बीमारी बढ़ गई. दूसरी बात, अब ये वही लोग कह रहे हैं कि आप ये यूरिया आपको लिमिट में मिलेगी, ये DAP आपको, नेक्स्ट जो रूल्स आ रहे हैं ना मोदी सरकार के, उसमें ये भी है कि आपको ये यूरिया और DAP जितनी जमीन है आपको उस हिसाब से आपको पहले दी जाएगी, आपको ज्यादा नहीं यूज करने दी जाएगी. तो मैं पूछना चाहता हूँ, सरकार ने पहले लागू ही क्यों की, हम तो पहले ही ऑर्गेनिक पैदा करते थे, हम तो, हमारे यहाँ पर तो फील्ड यील्ड की कमी नहीं थी ना. तो ये सरकार की पॉलिसीज इस तरह से बनाई जाती है कि जो खिता, जैसे आपने देखा होगा कि इस कोविड के टाइम में एक ऐसी किसान का खिता ही ऐसा था, फार्मिंग ही ऐसी चीज थी जिसका GDP डाउन नहीं गया, जो रेशो डाउन नहीं गई, तो इन्होंने इसके ऊपर अटैक कर दिया. मतलब जो इनको दिखता है ना जी, इस चीज में कमाई है तो ये उस चीज में कूद पड़ते हैं. मोदी जी की मैं क्या बात करूं, हमारे हिंदुस्तान की मैं इसके बारे में क्या कहना चाहूं कि एक जियो का फोन लॉन्च होता है, जियो की सिम लॉन्च होती है, तो उसकी आप लोगों ने देखा होगा, नहीं देखा होगा तो मेरे को आप मैसेज कर देना, मैं आपको भेज दूंगा कि जितने भी नेशनल लेवल के अखबार हैं उनके ऊपर फर्स्ट पेज के ऊपर पूरे के ऊपर एड आई थी और मोदी जी ने कहा था कि ये मैं नेशन को एक तोहफा दे रहा हूं, जियो फोन.
मतलब कि हमारे देश का प्रधानमंत्री एक प्राइवेट कंपनी के लिए ऐड कर रहा है, ये प्रधानमंत्री नहीं है जी, ये जियो या रिलायंस वालों का, ये धीरू भाई अंबानी का या उनका, ये उनका एक करिंदा है जो ये हमारे किसान भाई बोल रहे हैं ना कि चौकीदार। हाँ वाकई चौकीदार उनका चौकीदार है। क्या आप सोच सकते हैं ऑल ओवर वर्ल्ड कोई प्रधानमंत्री किसी प्राइवेट कंपनी के लिए ऐड कर दे, पर इनको पूछने वाला ही कोई नहीं है। इनके पास मेजोरिटी ज्यादा आ गई, इनका दिमाग खराब हो गया जी। हलीन जी, मेरा एक क्वेश्चन है, ओपन क्वेश्चन है, इफ आई कैन आस्क। यस प्लीज अंकित, प्लीज गो अहेड। हां तो ये ओपन क्वेश्चन है, बेसिकली आई वांट टू अंडरस्टैंड अबाउट एमएसपी। जैसे कि गैलेक्सी जी ने कहा कि एमएसपी बहुत ही इंटेग्रल पार्ट है किसान के लिए, कि किसान अपनी फसल पूरे अच्छे दाम पे बेच सकते हैं। तो बट जहां तक मैंने स्टडी किया है कि जो एफसीआई है वो खाली 2 या 3 क्रॉप्स खरीदते हैं एमएसपी पे, जैसे कि वीट हो गया, धान हो गया, और तीसरी क्रॉप पे मुझे थोड़ा डाउट है, इट इज इधर कॉटन और शुगर केन। बट अगर हम बात करें एमएसपी की, वो 23 क्रॉप्स पे दी जाती है जो डाटा दिया जाता है, बट खरीदता एफसीआई 2 या 3 क्रॉप्स पे है, जिस करके जो किसान है वो शिफ्ट भी कर रहा है कि क्रॉप्स की खाली वीट और चावल उगाए क्योंकि उसको वो बेच सकते हैं। तो अगर हम एमएसपी की बात करते हैं, तो जो अभी प्रेजेंट डिमांड है किसान की, वो चाहता है कि इसको एमएसपी मतलब पुराना वाला सिस्टम आ जाए। तो पुराने सिस्टम में तो खाली 2 या 3 क्रॉप्स पे ही मिल रही थी, तो बाकी क्रॉप्स पे क्यों नहीं डिमांड हम कर रहे हैं एमएसपी की, ताकि क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन हो सके। तो ओपन क्वेश्चन है, एनीवन कैन, आई वांट टू अंडरस्टैंड दिस, सो एनीवन कैन आंसर। एमएसपी मैं आपकी नॉलेज में बढ़ावा दे दूं जी। एमएसपी मैं गंगानगर में रहता हूं, नॉर्दर्न राजस्थान में, मेरे पास पंजाब में भी मैं खेती करता हूं और राजस्थान में भी करता हूं। मैं यहां राजस्थान में चना भी एमएसपी पर बेचता हूं, मूंग की दाल भी एमएसपी पर बेचता हूं, कॉटन भी एमएसपी पर बेचता हूं, शुगर केन भी एमएसपी पर बेचता हूं, और ये जो कनक है, जो गेहूं, ये भी एमएसपी पर बेचता हूं, सरसों भी एमएसपी पर बेचता हूं। बहुत ये पता क्या सिस्टम है जी, यहां पर आपको बता दूं कि जहां पर भी किसान यूनियन अच्छा काम कर रही है वहां पर सब कुछ हो जाता है, जहां पर नहीं है किसान यूनियन वहां पर धक्का चलता है। मैं आपको बता दूं कि हमारे राजस्थान में सारे राजस्थान के लिए एक ही प्लान घोषित किया जाता है, चाहे वो रेगिस्तान हो, चाहे वो पथरीला एरिया है, चाहे वो या नॉर्थ राजस्थान जो है, ये हमारा कैनाल सिस्टम है यहाँ पर नॉर्थ राजस्थान में, तो हमें सभी के लिए एक सिस्टम लागू कर देते हैं कि हम तो इतनी लिमिट में ही फसल खरीदेंगे। तो दिक्कत कहाँ आ जाती है, जहां पर तो बरानी जमीन है वहां पर तो फसल होती कम है, अगर कम होती है तो वो तो खरीदी जाती है। हमारे यहाँ पर कैनाल सिस्टम है तो हमारी फसल की यील्ड ज्यादा होती है, तो हमें आए साल धरना लगाकर अपनी जो ज्यादा यील्ड होती है उसको तलवाने के लिए धरना लगाना पड़ता है, और हम अपनी फसल सारी की सारी एमएसपी पर बिकवाते हैं जी। तो ये जो सरकार है ना, सरकार सिस्टम यही है, सरकार का अगर कोई काम रोड़ता है तो यहाँ पर सब काम होते हैं, अगर नहीं तो फिर तो हमें प्राइवेट के पास लुटने के लिए भेज दिया जाता जी। हाँ जी, तो ये आपसे गवर्नमेंट खरीदती है एमएसपी पे सभी फसलें की या प्राइवेट प्लेयर्स को आगे बेचते हैं? नहीं, गवर्नमेंट प्राइवेट तो एमएसपी पर खरीदता ही नहीं है, प्राइवेट तो तब खरीदेगा जी अगर मंडी में गवर्नमेंट खरीद रही है ना, तो प्राइवेट प्लेयर को एमएसपी पर ऊपर खरीदना ही पड़ता है, क्योंकि उसको एमएसपी नीचे जाएगा तो उसको सामान मिलता ही नहीं है कोई। हमें ये दिक्कत भी है ना, प्राइवेट प्लेयर अगर गवर्नमेंट यहाँ पर मार्केट में है तो प्राइवेट प्लेयर को उससे ऊपर ही खरीदना पड़ेगा। अगर गवर्नमेंट मंडी में नहीं है, एफसीआई या कोई भी संस्था नहीं है, तो फिर प्राइवेट प्लेयर अपनी मर्जी से रेट देते हैं जी। ओके, एक डाटा शेयर करना चाहता हूं मैं आपके साथ कि जैसे गवर्नमेंट का स्टॉक लेवल होता है तो वो अराउंड 46 मेट्रिक टन है फॉर स्टॉक करने के लिए क्रॉप्स को, वीट एंड राइस बेसिकली। बट इंडिया का जो लास्ट ईयर का डाटा है, जो हमारी बम्पर फसल कहते हैं जो हुई थी, वो थी 96.2 मेट्रिक टन ऑफ वीट एंड राइस। तो कहीं ना कहीं वो काफी ज्यादा स्टॉक हम कर रहे हैं, जो फसल गल भी जाती है वो भी मतलब कुछ भी हो जाता है। उसका मेजर रीजन वो कह रहे यही है कि बिकॉज एफसीआई खाली 2 चीजें प्रिक्योर करती है, 3 चीजें, वीट एंड राइस एंड वन मोर फसल, तो उस करके ही ऐसा हो पा रहा है एंड किसान शिफ्ट कर रहे हैं उन फसलों पे बिकॉज एफसीआई ही वो फसल बाय करती है। तो आई जस्ट वांट टू नो कि सभी रीजन में ऐसा है कि 2-3 फसलें बाय करती है कि सब एफसीआई सभी की सभी फसल बाय करती है। 23 जस्ट अंकित एक डेटा देना चाहूंगा, सो 23 क्रॉप्स हैं टोटल जिसपे एमएसपी फिलहाल मिलता है, और मोस्टली बिकॉज मंडी की जो प्रेजेंस है वो पंजाब, हरियाणा
और वेस्टर्न यूपी और नॉर्दर्न राजस्थान इसमें काफी प्रोमिनेंट है। फॉर एग्जांपल पंजाब में अकेले में 1800 के आसपास मंडियां हैं, टोटल इंडिया में 7000 के आसपास मंडियां हैं, पंजाब अकेले में 1800 के आसपास मंडियां हैं। तो मंडियों का जो सिस्टम है वो काफी कम रेडियस पे, काफी कम डिस्टेंस पे आपको मंडीज की प्रेजेंस मिल जाती है। उसकी वजह से प्लस एक अश्योरेंस है कि आपको इतना रेट तो मिलेगा ही मिलेगा, उस रेट मिनिमम मिलने की वजह से ऑफकोर्स किसान को भी अश्योर्ड इनकम चाहिए लॉन्ग टर्म में। तो उस अश्योर्ड इनकम के लिए मोस्टली किसान जो है वो कणक और जो धान है उसकी खेती करते हैं। एंड नेक्स्ट एक क्वेश्चन था कि एफसीआई प्रोक्योर करता है सभी फसलें की खाली दो या तीन फसलें प्रोक्योर करता है? नहीं, एमएसपी पे जितनी भी प्रोक्योरमेंट है वो सबकी सब एफसीआई ही कर रहा है। एमएसपी पे जैसे गैलेक्सी जी ने भी बोला कि एमएसपी पे कोई प्राइवेट प्लेयर नहीं खरीदता, प्राइवेट प्लेयर में जहां भी इंटरवेंशन है वहां पे प्राइसेस क्रैश होते हैं, एक्सेप्ट केरला में। केरला में काफी वेजिटेबल्स पे, कोकोनट्स पे आपको एमएसपी से ऊपर, वहां पे एमएसपी का सिस्टम नहीं है। गवर्नमेंट क्या करती है कि आपकी जितनी इनपुट कॉस्ट है प्लस 20% प्रॉफिट उतना वो एक्चुअली दे रही है किसानों को, पर आपके मार्केट की प्राइसेस दे आर बेटर देन दैट मिनिमम। बट गवर्नमेंट इंश्योर कर रही है, जो कि किसानों की मांग भी है कि आप लीगल फॉर्म में लेके आइए, एक मिनिमम अश्योर्ड टाइप ऑफ प्राइसेस का अश्योरेंस दीजिए। तो वो ऑलरेडी केरला टाइप की मार्केट्स में हो रहा है जहाँ पे एक मिनिमम अश्योरेंस लेवल है। तो उस अश्योरेंस लेवल के आसपास भी एमएसपी का एटलीस्ट जो इन मार्केट्स में पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, वेस्टर्न यूपी हो गया, इनमें एमएसपी के ऊपर कोई प्राइवेट प्लेयर नहीं खरीद रहा। थैंक यू हरली, यू कैन कंटिन्यू। या सो एक्चुअली इसी से रिलेटेड एक और चीज थी, मैं पढ़ रही थी कि एमएसपी की प्राइसेस भी सिंस लोकल मार्केट रेगुलेटेड हैं और स्टेट टू स्टेट वेरिएट करती हैं। एंड जैसे गैलेक्सी जी ने बताया कि पंजाब हरियाणा में सिंस क्रॉप्स होते हैं और सबसे हाई एमएसपी यहीं पे मिलती है, तो ये भी एक इशू सामने आया था जब फार्मर प्रोटेस्ट में, जो साथ में दूसरे स्टेट से फार्मर्स जुड़ रहे थे, कि राजस्थान से यूपी से भी जो फार्मर्स हैं अपना प्रोड्यूस ले लेकर पंजाब और हरियाणा में लाके और उन मंडियों में लाके बेचते हैं बिकॉज दे आर एबल टू गेट अ बेटर प्राइस। एंड वन ऑफ द मेजर प्रॉब्लम with the farmers, and also this comes into the picture because of the whole private players acting, is ki agar contract pe ye crops or vegetations agar ugai jati hain, the major hurdle with most of the farmers is the storage facility, jo aapne unke tabhi point out kara tha ki agar ye corporate players they come into play, and since we are talking about the marginal farmers here in Punjab mein jahan ek average land holding size is just 2 acres, so उस किस्म के मेजॉरिटी के पास कोई बार्गेनिंग पावर नहीं है टू हैव विद दिस पावर हाउसेस, दिस कॉर्पोरेट पावर हाउसेस, व्हिच लीड्स टू अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स विद देम, क्योंकि लाइक ही सेड यहाँ यूनियंस हैं, जो आरतिया है, किसान यूनियंस है, एंड दे आर एबल टू एग्जर्ट प्रेशर एंड दे स्टैंड विद ईच अदर, बट विद द कॉर्पोरेट्स कमिंग इन एंड द मिडिल मैन गोइंग अवे, दीज यूनियंस आर बाउंड टू डिजॉल्व। क्योंकि हमने मैं काफी पहले ये पढ़ भी रही थी कि एंड आई सीन अ फ्यू एग्जाम्पल्स वेयर पायलट्स हैव बीन कंडक्टेड, वो जहाँ पे कॉर्पोरेट हाउसेज ने पंजाब में आकर कुछ खेती बाड़ी के लिए कॉन्ट्रैक्ट किए थे। आई थिंक इफ आई एम नॉट रॉन्ग गैलेक्सी जी, लेज का भी यहाँ पे एक पायलट रन किया जी, मोगा में भी किया था, जहाँ पे ये कॉर्पोरेट हाउसेस में आके अपनी R&D टीम दे दी थी, एंड दे हैड एक्चुअली टेकन कॉन्ट्रैक्ट विद दीज फार्मर्स ऑन लार्ज लैंड होल्डिंग साइजेस, पूरे के पूरे गांव को इकट्ठा करके कि आप हमारे लिए आलू उगाइए, आप हमारे लिए टमाटर उगाइए, विच आर माइंडेड इजिली पेरिशेबल गुड्स, एंड दे चेक द सॉइल क्वालिटी, दे चेक द सीड क्वालिटी, एवरी सिंगल थिंग दैट वेंट इन वॉज अप्रूव्ड बाई दी R&D टीम ऑफ दीज कॉर्पोरेट हाउसेज, बट वंस दीज फार्मर्स ब्रिंग इट आउट टू सेल इट टू देम, दे रिफ्यूज दैट इट डज नॉट मीट देयर स्टैंडर्ड क्राइटेरिया, एंड द फार्मर्स देयर हैड नो अदर प्लेस टू टेक दिस प्रोड्यूस बिकॉज दे डू नॉट हैव दीज स्टोरेज फैसिलिटीज, ये गवर्नमेंट हाउसेज में मंडियों के बाद रखी जाती है। And a lot of farmers had gone into the debt cycle and it was, I think, a disaster. Ye point hamare parliament mein bhi uthaya gaya tha, lekin I sadly nobody ever took this up. So, Harleen ji, main aapko batana chahta hoon ki hamare yahan par Ganganagar mein, Northern Rajasthan mein, yahan par jau ki kheti ki jati hai, barley ki, jisse ye beer banti hai. To yahan par ek bahut bada group hai,
इंडिया में लिकर के लिए यूबी ग्रुप है, उनकी बहुत सारे लिकर प्रोडक्ट आते हैं। तो वो यूबी ग्रुप हमें पिछले कई सालों से बारले बीजने को कहता था, और उनका सिस्टम था कि वो हमें एमएसपी पर खरीदते थे। उनका कहना था कि एमएसपी प्लस 50 रुपए देंगे आपको। तो जितनी देर तो उनका काम चलता रहा जी, बारले का रेट डाउन रहता था एमएसपी से। मान लीजिए एमएसपी बिकता था, मंडी में रेट रहता था 1000 रुपया, तो उनको 1500 एमएसपी था, वो 1500 दे देते थे। पिछले साल क्या हुआ, पिछले साल रेट एमएसपी के ऊपर चला गया मंडी में, बारले की जो मतलब खेती थी वो कम थी, तो एमएसपी के ऊपर चला गया 100-150 रुपया। तो वो यूबी ग्रुप यहां से भाग गया जी, उन्होंने कह दिया कि हम तो एमएसपी पर ही खरीदेंगे, अगर आपको एमएसपी के ऊपर बेचना है, एक्स्ट्रा पैसे लेने हैं 50 रुपए, वो हम नहीं देंगे, अगर नहीं लेना है तो आप मंडी में बेच दो। तो वो मेरे जैसे किसानों को, मैंने तो पहले बेच लिया स्टार्टिंग में, और बाद में हमें उनको बहुत डरा धमका के थोड़े से किसानों का बिकवा पाए, पर कंपनी यहां से भाग गई, वो हमें सस्ते रेट पर, क्योंकि जो जो उन्होंने जौ भिजवाया था उसका मंडी में रेट नहीं है, उसमें उसको मंडी में उसके बायर बहुत कम है, तो वो हमें कम दाम पर बेचना पड़ा, और कंपनी का हम कुछ भी नहीं कर सके। अगर किसी प्राइवेट किसी आड़ती ने भिजवाया होता तो हमारा उनका रोज का रिश्ता है, तो हम उनको कहीं ना कहीं पकड़ सकते थे, पर हम कंपनी, इतनी बड़ी कंपनी यूबी ग्रुप है, उससे हम क्या क्या पंगा लेंगे जी। हमें तो ये भी नहीं मालूम उनका ऑफिस कहाँ पे, हेड ऑफिस कहाँ पर है, या हम किससे बात करें। तो थैंक यू गैलेक्सी जी फॉर पॉइंटिंग दिस आउट, एंड आई थिंक ये हमारा काफी लंबा चलने वाला डिस्कशन है, क्योंकि प्राइवेट प्लेयर्स कैसे, क्योंकि बाहर से जब हम इसे परसीव करते हैं हमें ये काफी प्रॉफिटेबल दिखता है कि अब किसान डायरेक्टली नेगोशिएट करेगा, डायरेक्टली प्राइवेट कंपनी से डील करेगा, उसका प्रॉफिट उसका ही रहेगा, लेकिन इसके इतने सारे शेड्स और एंगल्स हैं जो आई थिंक हमें और डिस्कस करके लोगों को बताने चाहिए। क्योंकि सबसे ज्यादा जब मैं किसी से भी बात करती हूँ, मुझे यही डाउट पूछे जाते हैं कि ये तो अच्छा है, मिडिलमैन जा रहा है, अब पावर सारी किसान के अपने हाथ में है, लेकिन व्हाट दे फेल टू सी इज दीज थिंग्स जो एक किसान वहां पे खुद फेस कर रहा है। सो इन द पॉसिटी ऑफ टाइम वी विश टू कंटिन्यू दिस, बट इफ यू वॉन्ट वी कैन कंटिन्यू दिस इन अनदर सेशन अगेन, where I'm sure Galaxy ji, thank you so much, you were so informative, and we've been getting responses here on the chat rooms, and there ki jitni cheeze aapne on ground and reality mein batayi, I'm sure we will all of us have a lot more questions. So agar aap hamare sath dobara jud payenge aur kuch dusre taraf se bhi questions le payenge, kyunki wo paper pe padhne se hame samajh nahi aata hai, lekin ground reality pe jo aap deal karte hain shayad aapko pata lagega. So we would be really grateful. So we can continue this later if you are available, please. कोई गल नहीं कर लेंगे। क्योंकि बहुत लोग की हैगे ने जेड़े थोड़े तो और भी काफी कुछ पूछना चाहते ने ते समझना चाहते ने, एंड ये एमएसपी का जो आपने पॉइंट आगे रखा, वेल आई थिंक देयर आर अ लॉट मोर शेड्स। आप क्विक एक चीज जाने से पहले बता के जाइए गैलेक्सी जी, के एक किसान पंजाब में जो सबसे ज्यादा उगाता है गेहूं और चावल, आप गेहूं किस रेट पे बेचते हैं वहां? हम अभी एमएसपी चल रहा है, एग्जैक्ट तो मेरे को मालूम नहीं है, 1900 समथिंग है जी। 1900 रुपए किस में, कितने किलो के लिए? एक क्विंटल के लिए, 100 किलो के लिए। 100 किलो के लिए 1900 रुपए, तो आप 19 रुपए किलो बेचते हैं ये गेहूं। जो एक कॉर्पोरेट हाउस, जो एक दो स्टेप्स के बाद एक कॉर्पोरेट हाउस एक टैग करके जिसे हम 250-300 रुपए किलो की बोरी 10 किलो की खरीद के लाते हैं, so this is the kind of profit margin that goes into a farmer's pocket, and with middlemen, with just one or two liar, and right now there is a government who's mandating and regulating this, but this is the kind of profit margin that goes into the private player's pocket when they are selling it into retail. So if you can see the difference, and there are, like I said, bahut sari cheeze hain, bahut sare angle hain jo hum agle session mein continue rakhenge. So thank you everybody, thank you for being here. Prabhnur, Jagjot, Harinder ji, Galaxy ji, thank you for all this information, and we'll continue this again, please. So, Harleen, I just want to ask people, shall we schedule it tomorrow again at 7?
If everybody is comfortable with that, we can meet tomorrow. Is that, yeah. So I see hands up from Gagan Singh, thumbs up, and yeah, Amit Dagar. Okay, good. So yeah, I think we should continue this because this session was very informative. और गैलेक्सी जी ने बहुत विस्तार से बताया, लेकिन गुरप्रीत ने कुछ सवाल, कुछ जानकारी दी है यहाँ चैट बॉक्स में, और अभी कल गगनदीप ने जो पूछा था वो तो सवाल रह गया। तो ऐसे बहुत सारे सवाल हैं लोगों के, ओंकार सिंह तेजे भी कह रहे हैं कि होना चाहिए। तो ठीक है, हम इस कल फिर 7 बजे मिलते हैं, और अगर ये इंटरेस्ट बरकरार रहा तो हम इस सीरीज को, जब तक ये आंदोलन चल रहा है, तो जो लोग कम से कम बॉर्डर पे नहीं जा रहे हैं वो कम से कम इस तरीके से ही इस पूरे आंदोलन के साथ जुड़े रहे। और मैं 2 बार सवाल उठ चुका है, कल रमेश यादव जी ने भी कहा और आज हमारे हरिंदर सिंह मनसाइया जी ने भी कहा कि यूपी के लोग नहीं आ रहे। मैं ये मानता हूँ कि यूपी के लोग नहीं आ रहे, लेकिन उसकी वजह वही है जो गैलेक्सी भाई ने कहा। यूपी में देखिए, इस समय धान का MSP है 1868 रुपए और 1888 रुपए, दो रेट चल रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ हालत ये है कि 900 रुपए, 1000 रुपए, मैक्सिमम 1500 में हमको बेचना पड़ता है। और एक मैं आपको फर्क बता दूं हरलीन, आढ़तिया और बिचौलिए में। देखिए, आढ़तिया तो वो है जो सरकार के साथ जिसका रजिस्ट्रेशन है, वो एक फिक्स परसेंट लेता है। जैसे यहाँ हमारे यहाँ अनाज की तो उस तरह की मंडियां नहीं है जैसे पंजाब में, हमारे यहाँ तो खरीद केंद्र बन जाते हैं जो टेम्परेरी होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ जो फल मंडी है, सब्जी मंडी है, चूंकि सोशलिस्ट पार्टी इंडिया के लखनऊ के प्रेसिडेंट वहाँ के ट्रेडर्स एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी भी हैं, तो हमें मालूम है कि उनको 2.5% मिलता है सरकार की तरफ से कमीशन। पंजाब में भी 2.5% है। हाँ, 2.5%। बिचौलिया तो वो है जो जैसे मैं गया खरीद केंद्र पे बेचने के लिए और मुझे 1868 या 1888 का जो रेट है MSP का, वो न देके वो मुझसे 900-1000 रुपए में ले लेता है, और फिर वो ले जाके FCI के गोदाम में 1868 या 88 पे बेच के वो बीच का मार्जिन बना लेता है। वो बिचौलिया है। तो बिचौलिए और आढ़तिये में भी फर्क है। आढ़तिया कोई इतना ज्यादा देखा जाए तो वो उसका तो एक फैसिलिटेशन का रोल है, और जैसा कई लोगों ने कहा वो तो किसान की मदद करता है। तो ये जो बिचौलियों को हटाने की बात हो रही थी, वो उन बिचौलियों को हटाने की बात हो रही थी जो प्रॉफिट मार्जिन है जिसपे वो किसान से खरीद के फिर वो सरकार को बेच देते हैं, और उसकी पूरी बंदर बांट होती है नेताओं में, अधिकारियों में, दलालों में। तो ये सारे सवाल बहुत महत्वपूर्ण है और सवाल लगातार आ रहे हैं, मैं देख रहा हूँ। तो हम इनको भाई इसको हम कल लेंगे, और कल हम 7 बजे फिर जुड़ेंगे। हम सभी साथियों से आग्रह करेंगे कि सोशलिस्ट पार्टी इंडिया की तरफ से ये चलाया जा रहा है, और मैं चाहूंगा कि हमारे सभी साथी इससे जुड़े रहें, कम से कम हम इस तरीके से ही आंदोलन में अपना योगदान करते रहें। हाँ, मैं ये बताना चाहता था, मनसाइया जी को और रमेश यादव जी आज आए नहीं है, कि उत्तर प्रदेश के लोग भी धीरे धीरे निकल रहे हैं, और हमने एक कार्यक्रम बनाया है कि हरदोई, उन्नाव, सीतापुर, बाराबंकी, कन्नौज से हमारी जितनी भी ताकत है, बहुत बड़ी नहीं है और यहाँ का किसान थोड़ा गरीब भी है, तो हम 8 तारीख को सुबह बॉर्डर पे पहुंच रहे हैं छोटे छोटे। एक बात, मैं मेधा जी आए थी ना हमारे यहाँ पंजाब में, कहा था कि पंजाब के लोग अगर चाहें तो 10-20 के ग्रुप के हमारे यूपी में, मध्य प्रदेश में, उनको बुलाया जाएगा। यहाँ अब हमारे किसान नेता वहाँ दिल्ली में बैठे हैं और हम सभी लोग आएंगे, एक ग्रुप बनाकर 20-30 लोगों का यूपी में भी घूम सकते हैं। नहीं, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया। तो आप अगर हो सके तो 8 तारीख को आइए, हम गाजीपुर बॉर्डर पे पहुंच रहे हैं, और मेधा पाटकर जी भी 8 को पहुंच रही हैं वहां पे। तो नेशनल अलायंस ऑफ पीपल्स मूवमेंट के लोग, सोशलिस्ट पार्टी के लोग और दूसरे जन संगठनों के लोग आ रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ जो भारतीय किसान यूनियन की यूनिट्स है वो किसानों के हित में नहीं काम कर रही है, वो बिल्डर से अपना
जो है उनका कुछ उनके खिलाफ आंदोलन करके उनसे कुछ पैसे वैसे लेके वो अपना काम करती है, वो किसानों के मुद्दे नहीं उठा रही है यहाँ पे। हालांकि राकेश टिकैत जी वाला ग्रुप पूरा बैठा हुआ है डट के गाजीपुर बॉर्डर पे, तो हम उसी बॉर्डर पे जा रहे हैं 8 तारीख को। और अगर आप जो कह रहे हैं कि अगर कोई एक किसानों का ग्रुप पंजाब या हरियाणा से उत्तर प्रदेश में भी आ जाए तो हम उसको जगह जगह जिलों में उनका दौरा करवा देते हैं ताकि यहाँ से भी कुछ किसान निकल के बॉर्डर पे जाए। ठीक है, तो हम फिर कल साथ में मिलेंगे और सबका बहुत बहुत शुक्रिया इसमें शामिल होने के लिए। और कल आप खुद आइए और दूसरे भी अपने दोस्तों को इसमें आप बुलाइए। सर एक रिक्वेस्ट है सर। निर्मल जी बताइए। हाँ जी, हाँ जी सर, एक मेरे फ्रेंड है ओंकार जी, वो इस डिस्कशन में शामिल हैं एंड ही वांट टू से अ पोएम। एक्चुअली ये आपने कल डिस्कस किया था तो मैंने उसको कॉन्टेक्ट किया। हाँ, वो बहुत अच्छे लिखते हैं, उन्होंने काफी मतलब वो एजुकेशन में भी गए हैं, वहाँ पे भी आंदोलन में गए हैं दिल्ली में, तो यहाँ पे भी वो कंटिन्यू इस तरीके से कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। ओंकार प्लीज। ओंकार जी सर, मैं लिख रहा जो अपने जेड़े बंदे उत्थे धरने दे विच नहीं जा रहे ना ते उन्हां नूं जाना भी चाहीदा है, उन्हां ते मैं कुछ लाइनां लिखियां सी ना मैं पेश करन लग्गिया जी। ओके लारे कुछ भी पले देना नहीं वजीरा, बिच मैदान दे आजो सारे करके कह जमीरा, बन गए जो खूना त्रोले कखना अपने आप दे दारी कर बना, अपने आप नाल दारी कर चुप कर बना, गुरुआ सुसिया दी ना अपना बार किस। Your voice is breaking, Ongar ji. Sadly. और हम लोगों के लिए कोई ट्रांसलेट कर दे तो अच्छा रहेगा। हरलीन निर्मल जी थोड़ा आप ट्रांसलेट कर देंगे वो क्या कविता थी। सर हम ऐसा करते हैं, एक्चुअली मैं ओंकार से बात करता हूँ, एक्चुअली वी विल राइट दैट पोएम इन हिंदी एंड आई थिंक यू विल गिव अनदर चांस टू माय फ्रेंड टुमारो एंड श्योर श्योर प्रेजेंट द पोएम इन हिंदी। यस यस, कल आ जाइए 7 बजे। थैंक यू, पहले हम उन्हीं से शुरू करेंगे। जी सर, थैंक यू सर, थैंक यू। और जो लोग भी अपने कॉमेंट्स डाल रहे हैं तो हम इन पे आगे कल चर्चा इन पे आगे बढ़ाएंगे। गुरप्रीत है, गगनदीप है जी, ठीक है, थैंक यू। और जो लोग ये हमारे जो हमारा इनविटेशन जाता है वो जो अगर चाहते हैं कि उनको मिले तो आप अपने ईमेल आईडीज हमको भेज दीजिए तो हम आपको अपनी मेलिंग लिस्ट में शामिल कर लेंगे। आज भी दे सकते हैं, कल भी दे सकते हैं। हरलीन अब आप क्लोज कर सकती हैं फॉर्मली। जी ओके, थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग हियर। सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी।